फ्री फायर वालों, हो सके तो मुझे माफ कर देना गाइस, क्योंकि मैंने हमेशा तुम्हारी गेम को गलत बताया गाइस। मुझे पता चल गया कि फ्री फायर कोई ऐसी वैसी गेम नहीं है। मैंने कल इंस्टॉल की और खेली भी गाइस, तब मुझे पता चला कि फ्री फायर कोई नूबड़ी गेम नहीं है, बल्कि फ्री फायर तो एकदम टट्टी गेम है। सच्ची बता रहा हूँ गाइस, कभी मत खेलना। देख भाई, PUBG एक अच्छा गेम है, ठीक है, इसलिए PUBG जिंदाबाद जिंदाबाद। और फ्री फायर? फ्री फायर तो PUBG का बाप, PUBG का बाप। PUBG बैन होने पर फ्री फायर वाले चाचा बोल रहे हैं, आजो फ्री फायर खेलते। बेटा वो कोई लड़की नहीं है, जो एक बार छोड़ के चली गई तो हम दूसरी पकड़ लेंगे। सच्चे दिल से चाहते, इसलिए बेटा वो वापस आ गया। अरे ओए PUBG के पागल, फिर से किसी कुत्ते ने काट लिया क्या? जब PUBG अच्छा खासा चल रहा था, तब तक हम फ्री फायर वालों का घंटा कुछ नहीं गल रहा था, लेकिन अब फ्री फायर अच्छा खासा चलने लगा तो PUBG वालों का जलने लगा। फुर्सत नहीं। मेरी एक्स के बाद सिर्फ तू ही मेरा सच्चा प्यार है। बैटल ग्राउंड PUBG इंडिया, बहुत बेसब्री से तेरा इंतजार है। इंतजार तो हमें भी बड़ी बेसब्री से है, लेकिन अरे जनाब, हम में और तुम में बस इतना सा फर्क है, तुम बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया की लॉन्च के लिए और हम अपने स्क्वाड लिए फाइट करने के लिए कब से तैयार हैं। यार फ्री फायर वालों, तुम अपने आप को PUBG से कंपेयर मत करो, क्योंकि जितने MB की तुम्हारी पूरी फ्री फायर है ना, इतने MB का तो PUBG का मेरा मार मैप है, क्योंकि बाप बाप होता है और बेटा बेटा। हाँ आंटी, आपने एकदम सही बात बोली है, लेकिन यार यहाँ पे बाप ना फ्री फायर है। और रही साइज की बात, साइज में तो हाथी भी बड़ा होता है, लेकिन जंगल का राजा शेर ही कहलाता है और फ्री फायर वाले शेर हैं। जब अपने ही शामिल हो दुश्मनों की चाल में, तो शेर भी फंस जाते हैं कुत्तों के जाल में। बेटा तुम सिर्फ चाले चलते रहना, क्योंकि बराबरी तो तुम्हारे बाप से भी नहीं होगी। तुम हेटर्सों की बात करते हो, ये जितना जलेंगे उतना ही और हम जलाएंगे। क्या मैं PUBG वाला हूँ, PUBG ना खेलूँ ऐसी कोई रात नहीं। क्या मैं PUBG वाला हूँ, PUBG ना खेलूँ ऐसी कोई रात नहीं। और क्या बोला, मेरी स्क्वाड मारेगा। क्या बोला, मेरी स्क्वाड मारेगा। बेटा बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। पंगा नालो नाक में दम कर देंगे, कि बड़े भ्रष्टाचारी है बेटा। पंगे नालो नाक में दम कर देंगे और तुम वकील बदलते रह जाओगे और हम जज खरीद लेंगे। तेरा बाप आया। हे गूगल, ये फ्री फायर वाले आजकल इतना उड़ रहे क्यों है? वह उनके बाप के दम पे उड़ रहे हाय। अच्छा उनके बाप का नाम तो बताओ मुझे। ये भी कोई पिछने वाली बात है। PUBG PUBG PUBG। क्या बोला बेटा, PUBG फ्री फायर का बाप है। क्या बोला बेटा, PUBG फ्री फायर का बाप है। बेटा बात ऐसी है ना, कि बाप के जूता बेटे के पैर में आ जाए तो बाप नहीं बन जाता। फ्री फायर PUBG का बाप है, दुनिया जानती है, मगर तुम जैसे PUBG के कुछ नल्ले बेटों को समझ में नहीं आता और हमारा घंटा कुछ नहीं जाता। फ्री फायर क्या लगा रखा है, PUBG का नाम सुना है? अबे ओ फ्री फायर वालों, मिठाई की दुकान में लेके जाऊंगा ना। तो ये लाइन कुछ PUBG वालों के लिए, कि तुम बहुत अच्छा खेल रहे हो, लेकिन यदि हम खेल में उतर जाएं तो तुम खेलना ही भूल जाओगे। हमारे से भी कभी कार 98 चैलेंज एक्सेप्ट कर लो, वरना M24 से पहले जाओगे। तुम्हें क्या लगता है यार, PUBG क्या बस एक गेम है? इसने ना हजारों टूटे हुए दिलों को संभाला है, मैं भी उनमें से एक हूँ। सभी लोग कहते हैं कि तू इतना फ्री फायर क्यों खेलता है, तो सुन मेरे भाई, माना कि फ्री फायर ज्यादा खेलना बहुत गंदी बात है, लेकिन इसी फ्री फायर ने मुझे हंसना सिखाया है, दोस्तों से करीब रहना सिखाया है, सबसे अच्छी बात है घर में रहना सिखाया है, जिससे अपने माँ के करीब रहता हूँ। यकीन मानो, हम PUBG वाले नॉर्मल लड़कों से तो अच्छे हैं, हम किसी की बहन बेटी पर नजर नहीं रखते, हम ड्रॉप पर नजर रखते हैं, और हम किसी के दिल से नहीं खेलते, हम गेम खेलते हैं। जय PUBG। एक एक करके सब दिखाते रहो अपनी औकात, वक्त आने पर हम सबका करेंगे हिसाब, और इस जमाने में मेरा कौन अपना और कौन पराया, मैंने सब देख रखे हैं, और ये अपनी दौलत की अकड़ मुझे मत दिखाना,
तेरे जैसों को मैंने घर में नौकर बना के रख रखे हैं। ऐसे दोस्त हैं मेरे, पबजी खेलते खेलते रात भर जागते हैं। कि ऐसे दोस्त हैं मेरे, पबजी खेलते खेलते रात भर जागते हैं। वैसे तो नोवो और जोर्जो पुल कूदते हैं, लेकिन फ्लायर मिलने पर बोलते हैं, भाई फ्लायर मिल गई, चल भागते हैं। और मुकाबला तो बेटा बाद की बात है, सामने तो तू मेरे खड़ा भी नहीं हो पाएगा। कि मुकाबला तो बेटा बाद की बात है, सामने तो तू मेरे खड़ा भी नहीं हो पाएगा। और मिलना जरा आके कभी पोचिंकी में, बेटा देखते ही मुझको पापा पापा चिल्लाएगा। खुदा ने इतना दिया जिसका कोई हिसाब नहीं, खुदा ने इतना दिया जिसका कोई हिसाब नहीं। और छोटी सी बस्ती में रहते हैं, किसी चीज का कभी घमंड किया नहीं। और हालात जो भी हो मैं रुकूंगा नहीं, कि हालात जो भी हो मैं रुकूंगा नहीं। अगर गिरा तो गिर कर उठ जाऊंगा, पर किसी के सामने झुकूंगा नहीं।